इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी को इस प्रदेश में पहली बार सत्ता में नहीं आई। इस सत्ता में इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की भागीदारी जब ये प्रदेश अलग बना था तब से है। केजरीवाल तो कल पैदा हुआ है। केजरीवाल केवल और केवल अखबार और मीडिया तक सीमित व्यक्ति है। उसका इस प्रदेश में कहीं कोई जन आधार नहीं है। ये लोग इस तरह की बातें कह करके प्रदेश का माहौल खराब करने का काम करते हैं। इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी जो है इस प्रदेश के अंदर अगर संगठित कोई दल है, अगर कोई सबसे ज़्यादा अनुशासित लोग हैं, तो उदाहरण आपके सामने था। उस केजरीवाल को जब आए तो आप बताना कि इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की एक आवाज़ के ऊपर पूरे हरियाणा प्रदेश के व्यापारी ने उनके साथ बाजारों में खड़े होकर के हरियाणा प्रदेश को बंद करने का काम किया था। और केजरीवाल साहब को अगर कोई ज़्यादा भ्रम है इस बात का, तो जींद का उपचुनाव आएगा, उसमें आकर के फार्म भर के देख ले, तसल्ली करा देंगे लोग।